हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू कुमकुम किचन्स। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसको आप घर पे ही उपलब्ध सामग्री से आसानी से बना सकते हैं और ये बहुत ही कम तेल में बन जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ एक बाउल लिया है, इसमें 1 कप हम सूजी डाल देंगे। आधा कप मैंने यहाँ बेसन लिया है। 2 बड़े चम्मच में इसमें दही डालूंगी। ये बिल्कुल नॉर्मल वाला दही है, ये खट्टा नहीं है। इन्हें हम अच्छे से मिला लेंगे। इसे अच्छे से मिला लेना है हमें। अब हम पानी डालते हुए इसका बैटर बनाएंगे। इसे बहुत ही स्मूथ तरीके से हमें मिला लेना है। थोड़े भी लम्स नहीं होने चाहिए। देखिए कितना चिकना हो गया है। इसे हम ढककर 20 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाएगी। देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है। अब हम पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक कर लेंगे। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस प्रकार से होनी चाहिए। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी मिलाएंगे। स्वाद अनुसार हमें नमक डालना है। 2 से 3 हरी मिर्चें बारीक कटी हुई डालेंगे। हरा धनिया बारीक कटा हुआ, 1 इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ मैंने इसमें डाल दिया है। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैं 1 टेबलस्पून तेल को गर्म होने रख दिया है। इसमें हम 1 चुटकी हींग डालेंगे, आधा चम्मच राई डालेंगे, आधा चम्मच जीरा और कुछ कड़ी पत्ते हम इस पे डाल देते हैं। गैस को बंद कर दीजिए। इस तड़के को हम अपने बैटर में मिक्स करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। यहाँ मैं 1 चम्मच प्याज डाल रही हूँ। अब मैं इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर मिला रही हूँ। आप चाहें तो बेकिंग सोडा भी मिला सकते हैं। यहाँ पर मैंने पनीर लिया है, जिसको कि मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसमें 1 चम्मच प्याज और थोड़ा सा हरा धनिया मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा नमक हम मिलाएंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। चलिए इसे एक तरफ रख देते हैं। अब मैंने गैस ऑन करके यहाँ पर एक तवा रख लिया है और इसे हम तेल से ग्रीस कर लेंगे और टिश्यू पेपर से पोंछ लेंगे, जिस तरीके से हम डोसा बनाने के लिए करते हैं। देखिए तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इस तरीके से बैटर को हिलाते हुए चम्मच में भरकर इस पर फैला देंगे। आप जितने बड़े आकार का इसे बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप बैटर डालिए। देखिए मैंने इसे इस तरीके से फैला दिया है और इसके ऊपर जब ये हल्का सा सूख जाए तो इसके ऊपर आप तेल लगा दीजिए। इसे धीमी आंच पर पकने दीजिए। तेज आंच पर यह नीचे से जल जाएगा और ऊपर तक अच्छे से नहीं पकेगा। ऊपर से जब यह इस तरीके से सूख जाएगा तब आप इसे पलट लीजिए। सावधानी पूर्वक हमें इसे पलट लेना है और दूसरी तरफ से भी हम इसे 2 से 3 मिनट तक पकने देंगे। देखिए इसका कितना अच्छा रंग आया है। चलिए हम चीले को पलट लेते हैं और इसे पलटकर मैंने सीधा कर लिया है और इसके ऊपर अब हम जो स्टफिंग हमने बनाई थी पनीर और प्याज की उसे डाल देंगे। आप चाहें तो बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें चीज का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर हेल्दी ऑप्शन लिया है तो मैंने यहाँ पनीर का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और प्लेट पर निकाल लेंगे। इसी तरीके से आप दूसरा चीला भी बना लीजिए। देखिए मैंने इसे बनाकर तैयार कर लिया है और मैंने इसे काट कर सर्व किया है। यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर करना ना भूलें और कमेंट्स करके बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।